हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप। मेरे चैनल पर आपका स्वागत है। आज मैं आपको चाय बनाकर दिखाऊंगी, जिससे पूरी सर्दियां आपको कभी सर्दी जुकाम खांसी नहीं होगी। इसके लिए ये अदरक है और ये दालचीनी का टुकड़ा है, 2 लौंग है और ये 4 काली मिर्च हैं, 1 इलायची है। ये एक व्यक्ति के हिसाब से 2 काली मिर्च लेंगे। हम 2 कप चाय बना रहे हैं तो 4 है काली मिर्च। इसको आपको सर्दियों में ज़रूर डालना है। इससे ना सर्दी होती है, खांसी होती है और ना जुकाम होता है और ना हल्का फुल्का बुखार होता है। ये सब चीज़ें तो हम आम चाय में डालते ही हैं, लेकिन अगर आप काली मिर्च डालोगे तो इसका ये फ़ायदा हमने अभी आपको बताया, सर्दी जुकाम कभी नहीं आपको होगा, कभी खांसी नहीं होगी। अब हम इन सब चीज़ों को कूट कर चाय में डालते हैं। अब अदरक को मैंने कूट लिया है, इसे चाय में डाल देते हैं। अब मैंने 1 कप ये वाला पानी का इसमें चढ़ा दिया है। इससे थोड़ा सा ज़्यादा डाल दिया था क्योंकि ये पानी चलेगा भी अभी। और ये जो मैंने अदरक कूट के रखा है इसे भी डाल देते हैं। अब इन चीज़ों को भी कूट कर हम डाल देते हैं। काली मिर्च आप ज़रूर डालें, इससे आपको बहुत फ़ायदा मिलेगा। अभी जो मैंने सब चीज़ें आपको दिखाई उसको सबको मैंने कूट के इसमें डाल दिया है। अब इसमें 1 चम्मच चाय पत्ती का डाल देते हैं। चीनी भी मैंने डाल दी है और चाय पत्ती भी डाल दी है। अब खोलते हुए इसे 2-3 मिनट हो गए हैं। अब इसमें ये 1 कप दूध डाल देते हैं। अब खौलने देते हैं थोड़ी देर। अब चाय हमारी अच्छे से खौलने लगी है। ये देख सकते हैं आप, बहुत अच्छी चाय बनी है। आप देख सकते हैं बहुत अच्छी चाय गाढ़ी बनी है। अब हम इसको गैस को बंद कर देते हैं और सर्व करके आपको दिखाते हैं। अब चाय को मैंने सर्व कर दिया है। अगर आप चाहते हैं कि आपको कभी सर्दी जुकाम ना हो तो आप इस तरह से चाय बनाइए, उसमें काली मिर्च डालना कभी मत भूलना। पूरी सर्दियां आपको कभी सर्दी जुकाम नहीं होगा। मेरी ये वीडियो आपको कैसी लगी मुझे कमेंट में बताना। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना, शेयर करना। थैंक यू।